टाटा मोटर्स जो कि इंडिया की नंबर 1 ट्रक सेलिंग कंपनी है विथ मार्केट कैप ऑफ 1,09,000 करोड़। हाल ही में टाटा ने 5 नए सीएनजी पावर मीडियम और हेवी कमर्शियल व्हीकल लॉन्च किए हैं जो कि इंडिया के मोस्ट एडवांस ट्रक्स है। इनमें आपको एडास यानी एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम मिलता है विथ कोलिजन मिटिगेशन वार्निंग, लेन डिपार्चर सिस्टम, ड्राइवर मॉनिटरिंग सिस्टम एक्सेट्रा, जिससे ड्राइविंग कंफर्ट और एनहांस होगा। और डेप्थ में जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। आप अपना विचार कमेंट में ज़रूर बताएं।